और देश में सभी ट्रेनों का स्पेशल स्टेटस खत्म कर दिया गया। अब सभी 1744 ट्रेनें पुराने किराए और अपने पुराने नंबर से ही चलेंगी। ये फैसला रेल मंत्रालय ने लिया है और ये आदेश दिया है कि स्पेशल स्टेटस के तौर पर चलने वाली सभी ट्रेनों को अब रेगुलर ट्रेन की तरह चलाया जाएगा। कोरोना के दौरान ट्रेनों को स्पेशल स्टेटस दिया गया था, जिससे यात्रियों को करीब 30% ज्यादा किराया देना पड़ रहा था। इसके साथ साथ अब सारी ट्रेनें अपने पुराने नंबर से ही चला करेंगी। कोरोना के दौरान ट्रेन के नंबर के आगे 0 लगाया गया था। हालांकि ट्रेनों में कोरोना से जुड़े प्रोटोकॉल का पालन होता रहेगा।